डेल इंस्पिरन 5420 में आप रैम और हार्ड डिस्क कैसे इंस्टॉल करेंगे, तो आइए हम इस वीडियो में बताते हैं। तो हमको ये खोलना पड़ेगा इसलिए और इसको क्या फिर उसके बाद स्टेप बदलना है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं और यहाँ भी हम एक्स्ट्रा, तो ये देखिए हम सिम खोलना है और इसमें हम एक्स्ट्रा भी एसएसडी डाल सकते हैं। और इसमें पहले से एक एसएसडी आता है जो 512 एसएसडी है इनबिल्ट। तो इस प्रकार से हम अपडेट कर सकते हैं हार्ड ड्राइव और रैम।